निसान V6 इंजन। तो दोस्तों इसका हम चेंज करने लगे हैं सस्पेंशन खराब हो चुका था इसको। और अब बेरिंग सस्पेंशन का पूरा काम कर रहा है। ओके, अब बेरिंग चेंज करने लगे हैं। बेरिंग भी ख़राब हो चुके हैं। तो वाइब्रेशन और गाड़ी एक साइड को भागती, वाइब्रेशन की और गाड़ी एक साइड को भागती। तो उसका पूरा काम सस्पेंशन का कर रहे हैं, बॉल जैन वगैरह, टाई रोड वगैरह। ओके फ्रेंड्स, ये निसान V6 इंजन है।